मोरक्कन रेड वैरायटी है ड्रैगन फ्रूट का। इस प्लांट में इस साल बहुत ही कम बर्ड्स आए थे। इसमें से दोनों फ्लावर का पॉलिनेशन करने के बाद भी बारिश की वजह से दोनों पूरा ख़राब हो गया है। अभी सिर्फ चारों ही फ्रूट हो रहे हैं जिसमें से वो सक्सेसफुली ग्रो हो रहे हैं। अभी तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ये ग्रो हो जाएगा चारों फ्रूट जो बाकी हैं। जो 2 फ्रूट पॉलिनेशन के बाद भी ख़राब हो चुका था उसको मैं रिमूव कर दी हूँ इधर से। फ्रेंड, मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरा चैनल को थोड़ा सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक दीजिएगा अगर आपको वीडियो पसंद आए तो, और कुछ जानना है तो कमेंट कर सकते हैं।